तो भाई लोग, आज तुम्हारा भाई पेरिस के बाद निकल चुका है जापान के लिए। यार देखो कितना मस्त लग रहा है ये टोक्यो टावर। भाई लोग, शिबुया क्रॉसिंग तो फुल बॉलीवुड सेट जैसा लग रहा है। भाई यहाँ के साकुरा फ्लावर्स देखकर तो दिल गार्डन गार्डन हो गया। भाई लोग, जापान आके रामेन न खाया तो क्या किया। भाई यहाँ के मंदिर तो एकदम शांति से भरे हुए हैं। और भाई लोग, जापान की बुलेट ट्रेन तो लिटरली हवा से बात करती है।